दोस्तों आज जंगल से लकड़ियां चोरी करने वाला नहीं बच पाएगा। दोस्तों बात कुछ यूं है कि एक आदमी रोजाना जंगल से लकड़ियां चोरी करता है और शहर जाकर बेच देता है। अगर ऐसे चलता रहा तो जंगल खत्म हो जाएगा। दोस्तों अगर वो चोर मेरे हाथ लग गया तो मैं उसे तबाह कर दूंगा। चलो देखते हैं दोस्तों वो चोर पकड़ा जाता है या नहीं। दोस्तों यही है वो ट्रक जिसमें वो आदमी लकड़ियां चोरी करके लेके जा रहा है। मैं इस चोर के साथ आगे क्या करने वाला हूँ उसे देखने से पहले अगर इस घर में आप भी जाना चाहते हैं तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में अल्लाह पाक का नाम लिख दें। दोस्तों मैं इसका ट्रक के साथ कचूमर बना देता हूँ।